वेलकम टू न्यू ब्लॉग। अच्छा, तो आई होप आप सब खैरियत से होंगे और जो चैनल पर नए चैनल का भी सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो गाइस आज की दो बातें हैं जो आपके मुतालिक होने वाली हैं। भाई पहली बात बताता हूँ, पहली बात ये है कि आप यार बस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में वीडियो को पूरा देखा करें, ठीक है। तो दूसरी बात ये है, तो अब चलते हैं ज़रा, देख सकते हैं यूनिफॉर्म में आपका। भाई आज हमारा आखिरी दिन था स्कूल का, तो भाई छुट्टियां मिल गई हैं, ये ना समझे मैट्रिक में नहीं था मैं, ठीक है। तो अब चलते हैं ज़रा, कपड़े चेंज करते हैं और दोस्त को बुलाएंगे और जो होगा आपको बताएंगे। और मुझे आज नहीं पता मैंने करना क्या है, ठीक है। तो अब चलते हैं, हम ज़रा कपड़े प्रेस करते हैं, वो भी आपको दिखाते हैं यार, पता नहीं क्या करना है, ठीक है। तो आप चलते हैं ज़रा, कपड़े प्रेस करते हैं और उसके बाद नहाएंगे, जो होगा आपको बताएंगे, ठीक है यार। ये ज़रा आगे करके ठीक है, ये बंद। तो गाइस अब चलते हैं, हम कपड़े चेंज करते हैं और आपको मिलते हैं। तो अब चलते हैं, आपको दिखाएंगे। ओके, मैं बात बताना भूल गया हूँ, बता दूँ? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। चलो बता देते हैं। एक बात है जो मुझे तो खुशी है उस बात की, ठीक है, आपको भी होगी क्योंकि दिखाने वाला हूँ आपको जी। टेन टेन, ये देख सकते हैं हमारा गैराज खाली है और गाड़ी नहीं है, ठीक है, गाड़ी नहीं है। तो गाड़ी आपको मैं बताता हूँ कहाँ है। गाड़ी गई हुई है वर्कशॉप पे, ठीक है, वर्कशॉप पे गई है। उसका भाई ज़रा काम होना था, ट्यूनिंग वगैरह करवानी थी और मुझे नहीं पता ज़्यादातर चीज़ों का, ट्यूनिंग का पता है और भाई कुछ होना था, ठीक है। तो अब चलते हैं ज़रा, कपड़े आपको मैंने पहले भी बताया, कपड़े ज़रा चेंज करते हैं, उसके बाद फिर दोस्त को लेंगे, उधर भी चलेंगे, देखेंगे, गाड़ी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो अब चलते हैं ज़रा और मिलते हैं आपको, कपड़े चेंज करते हैं, मिलते हैं आपको। ओके, years later. अभी मैं नहाने जा रहा था, ठीक है। तो दोस्त ऊपर से आ गया, उसने कहा भाई अब चल कपड़े चेंज नहीं कर रहा मैं, ठीक है। तो फिर अब हम जा रहे हैं। अच्छा, ये भाईजान है हमारे, भाईजान अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो। तो गाइस हम अब जा रहे हैं वर्कशॉप पे गाड़ी देखने, ठीक है। तो वो आपको दिखाएंगे, तो अब जा रहे हैं, रास्ते में आपको मिलते हैं। ओके, ये देख सकते हैं वर्कशॉप है, ठीक है, ये गाड़ी खड़ी हुई है। अब हम देखा है, आपने देख लिया होगी कार की, हमने रेस की है तो चेक किया, फुल मज़ा करा रही थी, ठीक है। तो अब घर आएगी, अभी थोड़ी देर तक लेने आएंगे कार को, तो घर आएगी, उसके बाद फिर आपको वापस इसका रिव्यू कराएंगे, फिर चेक कराएंगे, ठीक है। तो अब चलते हैं ज़रा, घर जाकर आपको मिलते हैं। था जिसकी वजह से हमारे गले खुश्क हो गए थे, तो फिर अब हमने बोतलें ली हैं, तो वो भाई भी अपनी बोतल पी रहे हैं, तो अब हम बोतल पी रहे हैं। तो फिर अभी आपको थोड़ी देर में मिलते हैं। ओके, यहाँ पर एंड नहीं कर रहे, ठीक है। तो दोस्त अपने घर जा रहा है, तो कार आएगी, तो वो उसका मैं आपको एक बार रिव्यू कराऊंगा कार का,
तो उसके बाद फिर बाद में व्लॉग को एंड करेंगे, ठीक है। व्लॉग को एंड करेंगे। तो दो भाई अभी यहाँ पे गिरने लगे थे, आपको बड़ा चस चढ़ी हुई है ना, गजब बेइज्जती है। कीड़े उठ रहे हैं, कीड़े। ठीक है, तो फिर व्लॉग का भी यहाँ पर एंडिंग कर रहे, तो फिर मिलेंगे आपको अभी थोड़ी देर में। दोस्त अब घर जा रहे हैं, ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़। अभी थोड़ी देर में मिलते हैं। अच्छा, देख सकते हैं गाड़ी आ गई, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं गाड़ी आ गई है, ठीक है। ये फुल मट्टी से अभी इस टाइम भरी हुई है, ठीक है। तो अब इस व्लॉग को यहीं पर करते हैं एंड। तो इंशाल्लाह मिलेंगे अगले व्लॉग में, तब के लिए अल्लाह हाफिज़।